बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तजवीद क्लास में आप सभी को खुशामदीद। पिछले वीडियो में हम अल, बा, ता, सा इन लेटर्स के पहचान को समझे थे। इंशाअल्लाह आज के वीडियो में हम एक ही शक्ल से रहने वाले सेकंड ग्रुप के लेटर्स को हम समझेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि दो लेटर्स विदाउट डॉट्स है, उनकी शक्लें एक है, मगर जब इन पे डॉट्स आते हैं तो ये इनकी प्रोनाउंसिएशन बदल जाती है। जो फर्स्ट लेटर देखे जो डॉट से है, जिसके पेट में डॉट हो, इसको कहते हैं हम जीम। अब सेकंड लेटर देखे जिसमें डॉट नहीं है, तो जो शक्ल डॉट से नहीं है इसको हम प्रोनाउंस करेंगे हा। हा जो दरमियानी हल्क से अदा करते हैं वो। इसके नीचे आप देखें जो एम्प्टी है उनकी शक्लें सेम है। जब इसमें जब नीचे वाला लेटर है उसके सर के ऊपर एक डॉट रखा गया, एक नुक्ता रखा गया, तो इसको हम पढ़ेंगे खौ। खौ। अब इन लेटर्स को हम आर्डर में पढ़ेंगे। जिसके पेट में नुक्ता है उसको हम कहेंगे जीम। जिसको कोई नुक्ता नहीं है, शक्ल सेम है, तो इसको हम कहेंगे हा। हा। जो आखिरी लेटर है उसके ऊपर डॉट आया है, इसके वजह से हम इसको प्रोनाउंस करेंगे खौ। तो अरबी में लेटर्स कुछ शक्लों के एतबार से कुछ लेटर्स के शक्ल सेम होंगे, मगर डॉट्स के वजह से उसमें फ़र्क आएगा। तो बा, ता, सा एक सेट है, जीम, हा, खौ ये तीनों लेटर्स एक सेट है। उम्मीद करता हूँ कि आप इस तफसील को समझे होंगे। इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कुछ और लेटर्स को हम समझने की कोशिश करेंगे। आप पहली बार इस वीडियो में आए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस खैर को अपने दोस्त अहबाब में शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।